ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଧନ୍ୟବାଦ କରୁ କରୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ମୋର ଆନ୍ତରିକ ନମସ୍କାର ଜଣାଏ। ବାରବାର ଏ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଆସିବା ମୋ ପାଇଁ ବଡ଼ ଆନନ୍ଦର ବିଷୟ ଏବଂ ପ୍ରିୟ ମଣ୍ଡଳୀ ମଧ୍ୟ ମୋତେ ପ୍ରେମ କରି ବାରବାର ସୁଯୋଗ ଦେଉଥିବାରୁ ମୁଁ ସେମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ଧନ୍ୟବାଦୀ ଅଟେ, ଆପଣମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ଧନ୍ୟବାଦୀ ଅଟେ। ମୋତେ ଲାଗୁଛି ଗୀତଟି ବୋଧେ ନୂଆ ଗୀତ, ନୂଆ ରଚନାରେ ହେଇଛି, ମୁଁ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଶୁଣିଲି। ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା ସ୍ୱର ଏବଂ ଗୀତ। ଯୀଶୁ ସର୍ବଦା ଆମମାନଙ୍କ ସାଥିରେ। ଆଗକୁ ବଢ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ଛୋଟ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବି, ମୋ ସହିତ ପ୍ରାର୍ଥନାରେ ଯୋଗ ଦିଅନ୍ତୁ। ପ୍ରିୟ ପ୍ରଭୁ, ତୁମେ ଆମମାନଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିନାହ, ଛାଡ଼ିବ ନାହିଁ ମଧ୍ୟ। ତୁମେ ସର୍ବଦା ଆମମାନଙ୍କ ସଙ୍ଗରେ ଅଛ, ଅଥଚ ଜୀବନଯାତ୍ରାରେ ବେଳେବେଳେ ଆମମାନେ ସେ ପ୍ରକାର ପ୍ରତିକୂଳ ପରିସ୍ଥିତିର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେବାବେଳେ ଆମକୁ ଲାଗେ ତୁମେ କାହିଁକି ନାହ। ଆମମାନଙ୍କର ମନ ତୁମକୁ ଖୋଜେ ଏବଂ ଆମମାନଙ୍କର ମନ ତୁମକୁ ପଚାରେ। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେଇ ଝଡ଼ ଝଞ୍ଜାର କୋଳାହଳ ମଧ୍ୟରେ ଆମେ ତୁମକୁ ଶାନ୍ତ ନିରବ ଦେଖୁ, କିମ୍ବା ତାହା ମଧ୍ୟ ବେଳେବେଳେ ଦେଖିବାକୁ ପାରୁନା, ଆମମାନେ ଭାରି ବିଚଳିତ ହେଇପଡ଼ୁ ପ୍ରଭୁ। ତଥାପି ତୁମେ ସେଇଠି ହିଁ ଅଛ, ଆମମାନଙ୍କର ଅତି ପାଖରେ ଅଛ, ଆମମାନଙ୍କ ଠାରୁ ଦୂରରେ ନାହଁ। ପ୍ରଭୁ, ତୁମକୁ ସବୁବେଳେ ହୃଦୟଙ୍ଗମ କରିବା ପାଇଁ ମୋତେ ଏବଂ ଆମମାନଙ୍କୁ ନୀତିନୀତି ସାହାଯ୍ୟ କର। ସଂସାରର ଅନେକ କୋଳାହଳ ମଧ୍ୟରେ ଆମମାନେ ସହଜରେ ହଜିଯିବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ପ୍ରଭୁ, କିନ୍ତୁ ତୁମର ଉପସ୍ଥିତି ଆଉ ତୁମର ଉପସ୍ଥିତିର ଶକ୍ତି ଓ ସୁରକ୍ଷା ଯେ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଅଛି, ଏହି ନିଶ୍ଚୟତା ସହିତ ଯାତ୍ରା ପଥରେ ଅଗ୍ରସର ହେବା ପାଇଁ ଆମମାନଙ୍କୁ ତୁମେ ସାହାଯ୍ୟ କର। ତୁମର ବାକ୍ୟରୁ ପାଠ କରିଛୁ, ତହିଁର ମର୍ମ ହେ ପବିତ୍ର ଆତ୍ମା, ତୁମେ ହିଁ ଆମମାନଙ୍କୁ ବୁଝେଇ ଦିଅ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମସ୍ତ ସମୟ ଏବଂ ନିଜ ନିଜକୁ ତୁମ ହସ୍ତରେ ସମର୍ପଣ କରି ଯୀଶୁଙ୍କର ପ୍ରିୟ ପବିତ୍ର ନାମରେ ଏହି ପ୍ରାର୍ଥନା ଉତ୍ସର୍ଗ କରୁଅଛୁ, ଆମେ। ମାର୍କ ଲିଖିତ ସୁସମାଚାର ତାର 4 ଏବଂ 5 ଚାରୋଟି ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ, ଯଦି ଦୀପରୁଖା ଉପରେ ଦୀପକୁ ରଖିବାର କଥାକୁ ମଧ୍ୟ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଭାବରେ ନିଆଯାଏ, 4 ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଏବଂ 4 ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କର୍ମର କଥା ଲେଖା ଅଛି। ଏହି ଅଧ୍ୟାୟ ଗୁଡ଼ିକରେ ମାର୍କ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭାବରେ ସେଗୁଡ଼ାକ ବାଛି ବାଛିକି ଲେଖନ୍ତି, ଆଉ ଆଜି ଆମମାନେ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଗୁଡ଼ିକ ପ୍ରତି ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରିବା ନାହିଁ। କିଓବା ବର୍ଣ୍ଣିତ ସମସ୍ତ 4 ଯାକ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟକର୍ମ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଆଲୋକପାତ କରିବା ନାହିଁ, ସେଥିରୁ ଗୋଟିଏ ଅଂଶ ମାତ୍ର, ଗୋଟିଏ ଘଟଣାର କଥା, ଯାହା ବାଳକ ମହାଶୟ ଅତି ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପାଠ କରିଅଛନ୍ତି, ଆଉ ସେଥିରୁ ଆମମାନେ ଅଳ୍ପ ସମୟ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରିବା। 2 ଯାକ ବିଷୟ ଆବଶ୍ୟକ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ବୁଝିବାକୁ ହେଲେ, ସେ ଯାହା କହିଲେ ଏବଂ ସେ ଯାହା କଲେ। ପାରାବଲ୍ସ ଆଣ୍ଡ ମିରାକଲ୍ସ, ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଏବଂ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟକର୍ମ, ହିଜ୍ ୱାର୍ଡ଼ସ୍ ଆଣ୍ଡ ହିଜ୍ ୱାର୍କସ୍, ହି ସେଡ୍ ସମଥିଙ୍ଗ ଆଣ୍ଡ ହି ଡିଡ୍ ସମଥିଙ୍ଗ, ଏ ଉଭୟ ବିଷୟ ଏକତ୍ର ନ ନେଲେ ଆମମାନେ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ଠିକ୍ ଭାବରେ ବୁଝିପାରିବା ନାହିଁ। ଆଉ ସେଥିପାଇଁ ନୂତନ ନିୟମର ଲେଖକମାନେ ଯୀଶୁ କ'ଣ କହିଲେ ତାହାର ବିବରଣ ବି ଦେଇଛନ୍ତି, ଏବଂ ଯୀଶୁ କ'ଣ କଲେ ତାହାର ବିବରଣ ମଧ୍ୟ ଦେଇଛନ୍ତି, ଏବଂ ଏ ଉଭୟ ଯୀଶୁଙ୍କର ପୂର୍ଣ୍ଣ ଚିତ୍ର ଆମମାନଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରେ। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ 4 ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଘଟଣାର କଥା ଏଠାରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି, କହିବାକୁ ଗଲେ ସେଗୁଡ଼ାକ ମନୁଷ୍ୟ ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଥିବା 4 ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ଦର୍ଶାଏ। ଯେଉଁ ପରିସ୍ଥିତି ଗୁଡ଼ିକ ଆରାମଦାୟକ ନୁହେଁ, ଯେଉଁ ପରିସ୍ଥିତି ଗୁଡ଼ିକ ଭୟାବହ ଅଟେ, ଯେଉଁ ପରିସ୍ଥିତି ଆମମାନଙ୍କୁ ଏତେ ଆଶଙ୍କାରେ ଭିଡ଼ି ନିଏ ଯେ ଆମମାନେ ଜାଣୁନା କ'ଣ କରିବାକୁ ହୁଏ, ଆଉ ସେ ପ୍ରକାର ପରିସ୍ଥିତିରେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଜଣେ ଯଥେଷ୍ଟ ଅଟନ୍ତି, ସେ ସମର୍ଥ ଅଟନ୍ତି ସେ ସବୁ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିବା ନିମନ୍ତେ, ତାହା ହିଁ ଏହି ଘଟଣା ଗୁଡ଼ିକ ଆମମାନଙ୍କୁ ଦର୍ଶାଏ। ପ୍ରଥମ ଘଟଣାଟି ଯେଉଁଟା ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପାଠ କରାଯାଇଛି, ଯେଉଁ ଉପରେ ଆମମାନେ ଅଳ୍ପ ସମୟ ଚିନ୍ତା କରିବା, ତାହା ହେଉଛି ଡେଞ୍ଜର ଅଫ୍ ଡାଇଙ୍ଗ, ମରଣର ବିପଦ, ଯାହା ଏକ ଶାରୀରିକ ବିପଦ ଅଟେ। ଦ୍ୱିତୀୟଟି
जहाँ पांच अध्याय एक पदरु कोड़े पद मध्य लिखा जाउची लंबा बिवरण आ भूतग्रस्तता एटा गोटे विरल समस्या समस्त जीवन में ताटे ना कि जो मान जीवन ताटे जो मानक भूत आक्रांत कै आवे भी मंगल निमंत करे ना से नष्ट करने हैरान हरकत करने तार शांति को छिन्न करने कै डेमन पजिशन डेंजर ऑफ डाइंग डेमन पजिशन मरणर विपद भूतग्रस्तता एवं तृतीय घटनाटी जोटा कि पांच अध्याय पचीस रु चौतीस पद मध्य लिखा जाटा हूँ एक डिसीज जोटा कि बार वर्ष पर्यंत डाक्तर मान समस्त चेष्टा सत्वे से माने किछि करबा को पारि नथिले लॉन्ग स्टैंडिंग डिसीज दीर्घ समय अवधि रही गोटे व्याधि एवं चतुर्थ घटनाटी जहाँ मृत्यु डेथ इटसेल्फ डेथ विच हाज द लास्ट वर्ड इन ईच ऑफ आवर लाइफ्स मृत्यु ए प्रकार एक विषय जहाँ को कही हेले एड़े पारे ना से धनी हो किंबा दरिद्र हो से शिक्षित हो किंबा अशिक्षित हो से बलवान हो किंबा दुर्बल हो कौन सी व्यक्ति मृत्यु आसिले एड़े पारती ना जदि चारिड़े डाक्तर मान घेर थी सब प्रकार सरंजाम लगी प्राण को कौन सी मत बंच चेष्टा चली थी किंतु मृत्यु थरे धक्का मारे ताको एड़े दि जाए पारे ना मृत्यु शेष राय सत्य जमती शेष शब्द सत्य जमती प्रति मनीष जीवन में रही जो मृत्यु आम सम्मुख को आसे आमर कथा शेष शब्द हुए ना तार कथा आम जीवन में शेष शब्द हो जाए से कहे मु तते नेबा को आसी तते नहीं जी आई भी आम मैंने रोकवाक पारना डेंजर डिमन पजेसन डिसीज एंड डेथ आ चारोटी जाक विषय भयानक विषय चारोटी जाक विषय ब्रतकारी विषय किंतु चारोटी जाक घटन गोटे कमन विषय मान देखु जे चारोटी जाक घटन जड़े उपस्थित अटंती से होती प्रभु जीशु ख्रीष्ट से लोक मैंने भी अच्छा जो मैंने ये घटनार शिकार होती घटना मध्य छटपट होती कलबल होती घटन जड़ित अटंती किंतु से घटना मध्य से ब्रत हो लोक मध्य जो लोक मैंने कि आशा हर कौन सी प्रकार भरोसा नहीं साहस पाऊना बलहीन लगुच से प्रकार परिस्थिति रे पड़ा लोक मान जनकर उपस्थिति मेक्स ऑल द डिफरेंस सब किसी बदल दिए से परिस्थिति बदली जाए से परिवेश बदली जाए से घटना बदली जाए एवं से व्यक्ति विशेष बदली जाती सुंदर विषय हेले ए चारोटी जाक घटना जीशुंकर यात्रा काल रे यात्रा करूवा मध्य से सम्मुखीन हेले माने देखिले लागे जे सते जमती आकस्मिक भाव में जीशु से घटना गुड़िकर सम्मुखीन होती जदि जीशुंकर जीवन में कौन सी विषय आकस्मिक नथिला पिता सब विषय को संकल्पबद्ध करथिले तांकर परिकल्पना मध्य रखिथिले किंतु जेते से मनुष्य भाव में यही पार्थिव जगत में चलप्रचल होती गमनागमन कर लगुच गोटे गोटे घटना हठात सम्मुख को आसूच हेले जेतेबेले एई घटना गुड़िक ए विपद गुड़िक तांकर सम्मुख को आसुची बा से सम्मुखीन होउचंती सेई समय रे जीशु से मानक पाए बात छाड़ दौ नाहंती अपर पक्ष रे सेई प्रतिटी घटना जीशुंक पाए बात छाड़ दौची एई होची भरोसार विषय इट इज नॉट जीसस हु गिव्स वे टू दोज डिफिकल्टीज इट इज दोज डिफिकल्टीज व्हिच गिव्स वे टू जीसस आम मान प्रभु जीशु जो अग्रसर हूँ से अग्रसर हूँ जयलाभ करिवार निमंते इज ए कंकरिंग गॉड नथिंग कैन स्टॉप हिम नथिंग हैज नेवर स्टॉप हिम कौन सी विषय ताकू के रोक पारे ना जे स्वर्ग रु पृथ्वी पर्यंत आसी पारे जे पृथ्वी रु कृष पर्यंत जापारे जे कृष रु कबर पर्यंत जापारे से मध्य कबर रु पुणी थे पृथ्वी मध्य पर्यंत फेरी आसिले एवं पृथ्वी पृष्ठ रु से स्वर्ग पर्यंत से प्रत्यावर्तन कले कौन सी शक्ति कौन सी व्यक्ति कौन सी परिस्थिति कौन सी अवस्था ताहांकु रोकी पारे ना ना मृत्यु मध्य नुहे जो मृत्यु को मनुष्यर शेष शत्रु बोली कहा जाए से प्रभु जीशु
मंडली मस्तक से प्रभुंकर शरीर हूँ मंडली मस्तक शरीर ठारु अलग है पारे किए जो दिन अलग है जानतु से शरीर टा मला शरीर बोली अलग हबार संभावना ना अतः जो पर्यंत शरीर सांगे मस्तक लग रही प्रेजेन्स रही उपस्थिति रही कैन फेस से कहले मुहेतु जीवित तुम मैंने जीवित रु से सुंदर गीत टी इंग्राजी भाषा कहा जाए आई कैन फेस टुमरो मु आगामी का सम्मुखीन हो पारे तार सम्मुखीन हो पारि बिकज ही लिवस जेहेतु से जीवित आ खाली जीवित नुहंती से मो सहित मध्य अच्छा तेरे से जो चारिटाक घटन दुई प्रकार प्रतिक्रिया आम देखा पार्छ दुईट प्रतिक्रिया जोटा कि साधारणत आम समस्त पाखे परिस्थित अनुसार प्रकाशित हुए गोटे हूँ आरटी हूँ विश्वास विश्वासी भाव आम मानते विश्वास गोटे प्रतिक्रिया अच्छी डर रोटे प्रतिक्रिया अच्छी विभिन्न परिस्थिति कौन सी ना कौन सी प्रतिक्रिया मैंने देखे था चारोटी जाक घटन प्रथम घटन जो अल्प समय आलोचना करने जाऊ से घटन इट बिगिन्स विथ फियर एंड इट एंड्स विथ फियर यह डर भय सहित आरंभ हो डर भय सहित ही शेष हो द्वितीय घटनाटी बिगिन्स विथ फियर बट एंड्स विथ फेथ ता डर सहित आरंभ किंतु विश्वास सहित शेष हो तृतीय घटनाटी विश्वास सहित आरंभ होला किंतु भय बा डर शेष होला एवं चतुर्थ घटनाटी ता विश्वास आरंभ होला एवं विश्वास शेष होला तेबे हमने से प्रथम घटनाटी अल्प समय आलोचना करिया जाऊ समय ठारु आम मान प्रभु जीशु सब बड़े एकांत समय एवं एकांत स्थान को खोजिले से लोक भिड़ ठारु टिके आपणा को पृथक रखापी निजर शिष्य मानक संगरे एकांत रे किसी समय देवाई क्यों बा एकांत रे पितांक सहित किसी समय देवाई से सब बड़े एकांत स्थान और एकांत समय को से खोजुले जोटा कि ख्रीष्ट विश्वासी मानक जीवन में विशेष करके ख्रीष्टंकर सेवक सेविका मानक जीवन में मध्य बड़ जरूरी अटे एकांतर समय आम सब बड़े जनगहली मध्य अच्छु किंतु गोटे गोटे समय आवश्यक जो समय आम मान को टे अल्प समय पर पृथक रहिबाक हबो आ जीशु चाहूले से प्रकार समय से प्रकार स्थान केवल विश्राम नेवाई बोल कि नुहे किंतु निजर शिष्य मान को तालीम देवा निम्ते कारण इति पूर्व से शिक्षा दे वाक्य प्रचार कर वाक्य प्रचार मूल उद्देश्य हूँ शिष्य मानक मध्य विश्वास को जाग्रत करने विश्वास को उत्पन्न करने से पाउल रोमी पुस्तक कहती विश्वास श्रवण रु जात हुए श्रवण ख्रीष्ट वाक्य द्वारा भाई मैंने भौणी मैंने ख्रीष्ट वाक्य शुणिले ईश्वर वाक्य शुणिले आम मान अंतर मध्य किसी गोटे स्थान पाए किसी गोटे उपजे किसी गोटे या कहती विश्वास ईश्वर वाक्य विहुन प्रकृत विश्वास संभवपर हुए ना प्रभु जीशु शिक्षा देले वाक्य प्रचार कले जार उद्देश्य थिला शिष्य मानक मध्ये विश्वास को उत्पन्न करिवार पाए शिष्य माने केते दूर विश्वास को करुछंती एवं सही विश्वास खाली विश्वास विश्वास रे रहिगल हब नाही जो विश्वास आम मान ठारे अच्छी आम मैंने धारण करिछु ईश्वर को वाक्य ठारु पाइछु बोली कहुछु सही विश्वास मध्य परीक्षित हबा को हब कारण प्रतिटि विश्वास परीक्षा सिद्ध विश्वास हवाक हम आई परमेश्वर बेले बेले आम मान जीवन में विभिन्न प्रकार संकट विभिन्न प्रकार आपद विभिन्न प्रकार समस्या ए प्रकार के विभिन्न प्रकार रोग व्याधि विभिन्न प्रकार परिस्थिति सब आसवापी अनुमति दिखती जेपरी आम ईश्वर वाक्य जो विश्वास को पाई कार्यकारी कर प्रमाण सिद्ध हो पार ता परीक्षा सिद्ध हो पार आगुड़ी से परमेश्वर आणते शिष्य मान को से प्रकार भाव तालीम देवार निमंते से एकांत समय एवं एकांत स्थान को से खोजुले
যীশু কন জানিলে কি ঝড় আসিব বলে কন কহবা শিষ্য মানে জানিলে কি না শিষ্য মানক মধ্যে প্রায় অধা লোক যে গালিলি সমুদ্র সঙ্গীত বেশ পরিচিত লে সে মৎস্যজীবী লে সে গালিলি সমুদ্র সে নয় স্থান নথিলা এবং গালিলি সমুদ্রর ভৌগোলিক স্থিতি এই প্রকার যে যেকোনসি সময় আর বিশেষ করে কি অপরাহ্ন পরে যেকোনসি সময় হঠাৎ অচানক ভাবে ঝড় তোফান আসবার সম্ভাবনা রয়েছে সেই আজি বি যে ইস্রায়েলকে টুর করা যাতে সাধারণত সে সকাল বেড়ার গালিলি সমুদ্র ভিতরক যাতে অপরাহ্নরে যা অনেকে পছন্দ করতে না কারণ হঠাৎ ঝড় উঠিপারে আীশু কুমার এটি শিষ্য মানুষ লেখা যাচ্ছি সেই দিন সন্ধ্যা হুয়ে সে কহিলে আস আর পারিকি যা দিন সারা শিক্ষা দেলে হয়েপরে কাহা কাহু সুস্থ কলে ক্লান্ত হয়ে যাই যেতে সন্ধ্যা ঘনাই আসুচি সন্ধ্যা সময় যীশুঙ্কর আহ্বান হচ্ছে আস আগুক যা বেড়ে বেড়ে আমি ভাবু কারণ সন্ধ্যা হচ্ছে সেই সময় দিনর শেষ ভাগ এবং রাত্রির প্রারম্ভ ভাগ সে মঝি সময় আমি সন্ধ্যা বলে কুচু সন্ধ্যা আসলে অফিসর আমি কম করু ঘর মুহা হে নুহে কি ঘরক বাহুড়া চাহু কারণ সন্ধ্যা হয়ে গলা রাত্রে মো পরিবার সহ ঘরে বিশ্রাম করবি আমি বিশ্রাম নিমন্তে সন্ধ্যায় ঘরক বাহুড়া চাহু বাহারে রহবা চাহু না এখানে যীশু এবং শিষ্য মানে পরিশ্রম করেছেন সারা দিন আিষ্য মানে হয়তো ভাবুবে টিকি সন্ধ্যা হয়ে গেলে আমি কোটি যাই টিকি মুন্ড গুঞ্জি টিকি বিশ্রাম করতে কিন্তু যেতে সন্ধ্যা নই আসুচি যীশু কুমার শিষ্য মানে চাল আর পারিকি যা ইয়ে কি কথা প্রভু দিন বেড়ে হলে কইথান্ত এবে সঞ্জ হেলা হওয়া যাচ্ছি আছে সময় পরে রাত্রির সময় হব অন্ধার রাত্রে তুমি কৌছ আর পারিকি যা কিন্তু যীশুঙ্কর আহ্বান বেড়ে বেড়ে যীশুঙ্কর আহ্বান বড় অজব টাইপর আসে অজব সময়ের মধ্যে আসে আমার জীবনর সন্ধ্যা যেতবে পাখেই আসে আমি সবু বিষয় অবসর নিয়ে যাও ভাবু আীবনরে করা আছে না কাহা কাহা জীবনের প্রভু সেই প্রকার সময় কহতি চাল আগে আগুক যা চাল আর পারিকি যা আমি এ কূলরে কিছু কার্য কলু একত্র এবে আর কূলক যা এই কূলরে মু তোম সাংরে অছি কিন্তু আর কূলক মধ্যে আমি একত্র যাত্রা করা যেতবে আপনার ভাবতে মো ক্লান্ত হয়ে যাই মোর যা করা কথা সব করে সারিছি আউ করা কিছু বাকি না প্রভু হয়ে তো আপনার ডাকবে আউ কিছু করবার আছে জায়গা কু যার যা প্রস্তুত কি যা ইচ্ছুক কি না আমার বিভিন্ন প্রকার তর্ক বিতর্ক আমার বিভিন্ন প্রকার আল এবং বাহানা আমি পছঘুঞ্চা দেওয়া প্রবর্তাইব যীশুঙ্কু মনা করিব যে নাই প্রভু সকালে হলে দেখা পছে এবে না কিন্তু যীশু কুমার যা আতবে লেখা যাচ্ছি সেতিরে সে লোকসমূহকে পরিত্যাগ করে সে যেপরি লে সেইপরি তাহলে নৌকারে সাঙ্গরে ঘেনিগলে এ শিষ্য মানে কেড়ে আজ্ঞা বহতলে নুহে কি যীশু যেতবে যা কুমার সে করা প্রভূত অইপারে সবু ঘটনার নুহে পড়া কিন্তু অধিকাংশ ঘটনার আমি দেখুছু সে যীশু যা করা কুমার সে করে যাচ্ছেন কেতটা বিষয় বুঝিকি করছেন কেতটা বিষয় বুঝি নপারে মধ্যে করছেন প্রভু আমি যা কিছু কহতি করা সে আমার গোটিয়ে মাত্র বিষয় অপেক্ষা করতে এবং দাবি করতে তাহা হচ্ছে আজ্ঞাবহতা ওবিডিয়েন্স নাথিং বাট ওবিডিয়েন্স প্রভু এটা আমি বুঝিপারুনি এটা কম করা হব কম করা তুমি কৌছ তুমি বুঝ বা ন বুঝ মু যা কৌছি যেত কৌছি সেয়া কর সেত কর তাঠার অধিকা নুহে এবার তাঠার কম বি নুহে আজ্ঞাবহতা বিভিন্ন ঘটনার বিভিন্ন পরিস্থিতি আমি শিখু হলে লেখা যাচ্ছি লোকসমূহকে বিদায় দেলে পরিত্যাগ কলে যীশুঙ্কু সাঙ্গরে নেলে যীশুঙ্কু কিপরি ভাবে সাঙ্গরে নেলে গোটে সুন্দর শব্দ ব্যবহার করা যাচ্ছি সে যেপরি থিলে সেইপরি ভাই ভনী মানে এ প্রকার পরিস্থিতি
ए प्रकार घटना गुड़ी करे कौनसी स्थान को जीवा को हेले कौनसी कार्य करबा को जीवा को हेले आमे जिसुं को किपरि संगरे नबा पाई चाहू आमे जेमति चाहू छु अनेक समय रे नुहे कि जिसु तमे मो संगरे जीवो किंतु तुमको ए प्रकार भाव रे आसीबा को हबो जिसु तुमे ए कार्य टी करबो किंतु एही अनुसार करबा को हबो आमे जिसुं को पाए प्रिस्क्राइब करू से कोर करिवे एवं केमिति करिवे कोठी करिवे काहे की करिवे ए सब आमने ताहकु निर्देश दो किंतु शिष्य माने कोन कले से जेपरि थेले से सही परि ताहकु संगरे नै गले ख्रिस्त विश्वासी विश्वासर जीवन यात्रा रे ख्रिस्त को निजर कल्पना अनुसार नुहे निजर पारंपरिक धारा अनुसार नुहे निजर कौनसी अभ्यासगत रीतिनीति अनुसार नुहे किंबा निजर कौनसी बाल्यकाल पाइथिबा शिक्षा अनुसार मध्य नुहे से जेपरि अछंती सेहिपरि ताहांकु संगरे नै जिबा आमानकर कर्तव्य अटे कारण से किपरि अछंती ताहा सेतेबेले जानिबा जेतेबेले से घटनार सम्मुखीन हबा से जे प्रकार थिले सेहि प्रकार नै गल अवश्य सरल भावरे आक्षरिक भावरे एज ही वाज माने ताकु लुगा बदलया पाए मध्य समय मिलला नाहि से जो लुगा पिंथले सेही हिसाब रे जेमति क्लांत होइथले सेमिति ही खाइथिले कि नाहि जणा नाहि ताकु सेमिति ही भिडी कि नै गले कारण संध्या रात्रि आसीब जेते शीघ्र पारिबे सेमान को आर पारि कि जिबा कहब आ सेति पाए ताकु सेही प्रकार भाव रे नै गले लेखा जाउछि पुणी अन्यान्य नौका मध्य ताहांको सहित थिला गोटिए डंगा जाउनु थिला सेही संध्या रे आउ केतक डंगा मध्य थिला सेथिरे आउ को माने थिले निश्च अनेक लोक जो माने जिसुंकर पछे पछे होइतो जाउथिले जिसु जुआडे जाउथिले सेमाने मध्य होइतो सांगेरे थिले सेति पय सेमानक मध्यरु केही के मध्य डंगा ने कि बाहरी पडिले गोटे दल हे कि सेमाने यात्रा करछन्ते जो प्रकार झडर कथा लेखा जाउची एवं जो प्रकार भावरे सेमाने भयभीत हे जाउछन्ते विशेष करिके नाभिक माने जो माने कि सेथिरे पख तटंते एथरो जणा पडछ से झडटा साधारण झड़ नथिला ता एक भयंकर झड़ थिला समुद्रर पानी डंगा भितर को जते पसी आसुची डंगा धीरे धीरे आहुरी भारी हबा को लागुची आ सेतबेले डंगा ता बुड़ी जीवार आशंका अति स्पष्ट हे जाउची से प्रकार परिस्थितिर कथा किंतु से प्रकार अवस्था रे शिष्य माने से माने बेश व्यस्त अटंते सेमानकर सबु अभिज्ञता सबु ज्ञान को सेमाने खटौछंती सेमानकर समस्त बल को खटौछंती जो शिष्य माने होइता आहुरा मारिबार जानि नथिले सेमाने भी लागि पडछंती पितरंक पाखरे जणे आउ जाकुब किंबा आन्द्रियो जोहनक पाखरे आउ जणे आमे मध्ये तुमको टिके साहाज्य करबा तुमे एकला होइत पारिबो नाही लागि पडि कि समस्त चेष्टा करछंती आउ से प्रकार समय रे जिसु कि परि अवस्था रे अछंती लेखा जाए से नौकार पछ भाग रे मुचुळारे मुंड देकि सोई पड़ेने जिसुंकर निद्रिता अवस्था विषय कहा जाउछि जिसुंकर प्रतिटि अवस्था तांक विषय रे किछि परिचय दिए एवं तांकर निद्रा जीवार अवस्था दुईटि कथा मानक प्रकाश करे गोटे होछि क से आमपरि मनुष्य थिले वास्तव मनुष्य थिले जे कि क्लांति अनुभव करथिले क्लांत हे पडथिले एवं मनुष्य क्लांत हे गले से विश्राम करबा पाए से प्रकार परिस्थिति रे मध्य सोइबा को पारे नहले उठुथुबा पडुथुबा डंगा रे सोइबा सहज विषय नहे एत्ते क्लांत हे जाइथिबे जर द्वारा कि से बेस आराम रे सोइ पडछन्ते हेले खाली मुचुळाटी अछि मुंड पाए बाकी तक शरीर पाए कोन अछि टाणुआ काठ नुहे कि पट्टा सेटा पलंक नुहे जे आराम रे जणे सोइबो पुणि से डंगाटा उठुची पड़ुची बेले बेले तांकु मध्ये टेकिकी फोपाड़ा भड़ी करुथिबो तथापि तांकर निद भांगु नाही से बेस आराम रे सोइ पारछन्ते दुई जण झड़ रे सोइथिबा विषय रे बाइबल रे लेखा जाउची गोटे पुरातन नियम रे आ गोटे नूतन नियम रे जदि जीशु ताले पुरातन नियम रे किए मते कहिबा दरकार नाही आपण माने जानंते किए हिथेबे जुनस से भी छड़े सोई पड़िले किंतु तांको पाखरे जो सिक्योरिटी जो निरापत्ता
मनोभाव थिला सेटा फॉल्स से भाविले मु ईश्वर को थारु दूर को पड़े कि बेस शांति रे सोई पारिबे आ सोई लेबे बेले बेले आपण सोई पारिबे ईश्वर को थारु दूर को चले जाए ईश्वर को अबाध्य होई कि झड़ रो सम्मुखन हेले भी सोई पारिबे तार माने नुहे जे सब किछ ठीक अछि सब किछ ठीक नथिला सेठी एवं एठी प्रभु जीशु किंतु कथा होची कौन जुनो स झड़ सम्मुखीन हेले अबाध्यता सकाश से कहते ईश्वर अबाध्य हेले जीवन जात्रा रे झड़ सम्मुखीन हवाक हम कि सब क्षेत्र में ता नुहे एक क्षेत्र में शिष्य मैंने आज्ञावह हो झड़ सम्मुखीन होती से बेले बेले ईश्वर सांगे आज्ञावह जात्रा करूवा बेले झड़ झंझा आसब जीशु आम मान को आरामदायक ट्रिप प्रमिस करना बट ही हाज ग्यारंटीड अस ए सेफ अराइवल श्योर अराइवल से आम मान को आरामदायक कौन सी प्रकार बाधा विघ्न ना कौन सी समस्या ना कौन सी ढेउ ना कौन सी उत्थान पतन ना गोटे सुंदर जात्रा से प्रमिस करना किंतु से एति निश्चयता दे आम आर पारि निश्चय पहुंचा इट इज ग्यारंटेड से भरोसा से आम को दिखे जीशु सोई पड़ते शिष्य माने प्रबल चेष्टा करके विफल होती कौन हो घटन तीनोटी रिब्यूक विषय आम मैंने देखु तीनोटी अनुजोग विषय आम मैंने देखु रिब्यूक दोष दे कि कह प्रथमटा जीशु प्रति करागला द्वितीयटा झड़ समुद्र पवन प्रति करागला एवं तृतीयटा शिष्य मानक प्रति करागला ए तीनोटी कथा कहिक मु शेष करिवि तेबे प्रथमटा जीशु प्रति जो अनुजोग कले को माने कले शिष्य माने करछन्ते शिष्य माने कहछन्ते हे गुरु आमे मलु आपणकर कोन चिंता नाही डोंट यू केयर क्या कह जीशु को कह जे कि आपणकर मोर जत्न नेबार निमंते पिता कल को छाड़े जे कि आम मान समस्त जातना को निज अंग बहन करती जीशु को कह तुम कौन चिंता ना अथच आज मध्य मनुष्य कही आसी ईश्वर को जितेबले कौन सी कौन सी समस्या कौन सी कौन सी विपदर सम्मुखीन हुए मनुष्य प्रथम से कौन कहे हे ईश्वर तुम्हें कौटी तुम कौन टिके भी चिंता ना आम ये कलबल होम कौन देखा जाऊना वी कंप्लेन आम मैंने अभिजोग करू विरक्त हो आम मैंने अनुजोग करू ईश्वर को कहो तुम कौन चिंता ना प्रभु से मैंने कहले आने उठेले मु भावुची हल कि उठे थे हे गुरु उठ आम मलु तुम कौन चिंता ना आीशु उठी पड़े कि मोर प्रश्न हूँ जीशु को कौन आशा रखिक उठेले जीशु उठिले कौन करे मु भावुची जीशु उठला जहा कले छाड़ी बाकी सब विषय पर उठे थे से गोटे विषय से माने केबे भी चिंता कर नथिबे निश्चय जे जीशु उठिले आम मान को झड़ रु रक्षा करिवे सेई चिंताधारा तांको भीतर नथिबो तेबे तांकर मनरे जो रिजेंटमेंट होची जो कंप्लेन होची तार कारण कौन स्वाभाविक कारण आपण एवं मु मध्य अनेक समय करि आसीचु अन्य मानक प्रति जेतले आमे समस्या मध्य दे गति करूचु एवं आम मानकर पड़ोसी सेई समस्या मध्य दे गति करूनाही आमे छोटपट होचु किंतु आम मान पड़ोसी आराम रे अच्छे बेले आम मन में कौन चिंता आसुची से गोटे कथा नुहे कि जितेबले आम मैंने सामूहिक भाव छोटपट होचु व्यतिव्यस्त होचु एवं कहीं जड़े आराम रे चौकी बस थार देखु आम ताप्रति कौन चिंता करुचु तोर कौन बिलकुल चिंता ना बसिक रही चुठे समस्त लागी पड़ी तो ते देखा जाऊनी शिष्य माने जहा कले
ଆମେ ବି ତାହା ହିଁ କରୁଛୁ। କହିବାକୁ ଗଲେ ଆମେ ଯାହା କରୁଛୁ ତାହା ହିଁ ଶିଷ୍ୟମାନେ ବି କଲେ, ଭିନ୍ନତା କିଛି ନାହିଁ। ସେମାନେ ତାହାଙ୍କୁ ଉଠେଇଲେ, ଯୀଶୁ ଉଠିଲେ। ସେମାନେ ଏତେ ବିବ୍ରତ ହେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ହୁଏତ ନଥିଲା, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ବିବ୍ରତ ହେଲେ, ବିଚଳିତ ହେଲେ। କାହିଁକି ଆବଶ୍ୟକତା ନଥିଲା ବିବ୍ରତ ହେବାର? କାରଣ ଦେ ହ୍ୟାଡ୍ ଏ ପ୍ରମିସ୍ ଫ୍ରମ୍ ଜିସସ୍, ଦେ ହ୍ୟାଡ୍ ଅଲସୋ ଦ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଜିସସ୍। ଯୀଶୁଙ୍କର ପ୍ରତିଜ୍ଞା ସେମାନେ ପାଇଥିଲେ, ଆସ ଆର ପାରିକି ଯିବା, ସେଟା ଯୀଶୁ କହିଥିଲେ। ମୁଁ ତ ଭାବୁଛି ସେଇ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେମାନେ ଯୀଶୁ କହିଥିବେ, ଆମେ ତୁମକୁ କହୁଥିଲୁ ଗୁରୁ ଯିବା ନାହିଁ, ସକାଳେ ଯିବା, ତମେ ହିଁ ବାଧ୍ୟ କଲ, ସେଥିପାଇଁ ଦେଖ ଆମମାନଙ୍କର ଅବସ୍ଥା ଏମିତି। ବେଳେବେଳେ ଆମେ ସେଇଆ ହିଁ କହୁଥିଲୁ, କହୁନା ନେତାମାନଙ୍କୁ ବିଶେଷ କରିକି, ଆମ କଥା ଶୁଣିଲେ ଆପଣମାନେ ନିଜେ ନିଜେ ସବୁ କରି ପକାଇଲେ, ସେଥିପାଇଁ ଏ ଅବସ୍ଥା ହେଲା। ଗୋଟିଏ ଅବସ୍ଥା ଆସିଲା, କିଛି କରାଯାଇପାରିବ, କ'ଣ କରାଯାଇପାରିବ ସେଇ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବିଷୟ ଚିନ୍ତା କରିବା, କିନ୍ତୁ ଅବସ୍ଥାକୁ ନେଇକି ବିରକ୍ତ ହେବା, ଏକ ଆରେକକୁ ଦୋଷାରୋପ କରିବା, ସେଟା ଆମମାନଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରେ ନାହିଁ। ଏବଂ ଯୀଶୁ ଉଠିଲେ, ଯେମିତିକି ଦେଖିଲେ ପରିସ୍ଥିତିକି, ସେ କ'ଣ କହିଲେ? ସେ ଅନୁଯୋଗ କଲେ, ଯେଉଁଟାକି ଦ୍ୱିତୀୟ ଅନୁଯୋଗ, ସେଟା ହେଉଛି ସମୁଦ୍ର ଓ ପବନ କହିଲେ, ତୁନି ହ, ଚୁପ୍ କର। ଯୀଶୁ ବଡ଼ ସାଉଁଳିକି କହିଥିଲେ, ନାଇଁ କ୍ଲାସ ମାନଙ୍କରେ ଟିଚର ମାନେ ବେଳେବେଳେ କହନ୍ତି, ନାଇଁ ଓଠରେ ଆଙ୍ଗୁଠି ଦେଇଦିଅନ୍ତି, ତାଲା ଲଗାଅ, ସମସ୍ତେ ବିବିଏସ୍ରେ ତାଲା ଲଗେଇବା ପାଇଁ କୁହାଯାଏ, ତାଲା ନଥିବ କିନ୍ତୁ ଆଙ୍ଗୁଠି ହେଉଛି ତାଲା, କେହି କଥା କହିବନି, ଚୁପ୍ କର। ଯୀଶୁ ସାଉଁଳିକି କହିନାହାନ୍ତି, ସେଠି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଭାବରେ ଲେଖା ଅଛି, ସେ ଯେମିତିକି ଉଚ୍ଚ ସ୍ୱରରେ କହୁଛନ୍ତି, ସେଟା ଚୁପ୍ କର, ତୁନି ହ, ନାଟ ଲଗେଇଛୁ ଏଠି, ମୋର ଶିଷ୍ୟମାନେ ଯାତ୍ରା କରୁଛନ୍ତି, ତୋର ଠିକି କାମ, ଚୁପ୍ କର, ତୁନି ହ, ବାସ୍ ସେତିକି ଯଥେଷ୍ଟ, ସବୁ ଶାନ୍ତ ହେଇଗଲା। ସବୁ ଧୀର ସ୍ଥିର ହେଲା ବୋଲି ଲେଖା ଅଛି। ଆମମାନଙ୍କର ପ୍ରଭୁ ସେ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିପାରନ୍ତି, ଅବସ୍ଥାକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିପାରନ୍ତି, ଆମମାନଙ୍କୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିପାରନ୍ତି। ତୃତୀୟ ରେବ୍ୟୁକ୍ଟି, ଯେତେବେଳେ ସବୁ ସୁସ୍ଥିର ହେଇଗଲା, ନୌକାଟି ସତେ ଯେମିତି ଗ୍ଲାସ ଉପରେ ଯାଉଛି, ଟିକେ ବି ଏମିତି ହେଉନାହିଁ, ଠିକ୍ ସ୍ଥିର ଭାବରେ ଗତି କରୁଛି, ସେତେବେଳେ ଯୀଶୁ ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କୁ ନେଇକି ଥାର୍ଡ ରେବ୍ୟୁକ୍ଟା ଦେଉଛନ୍ତି, ଏକ ତୁମାନେ କାହିଁକି ଏଡ଼େ ଭିରୁ, ତୁମମାନଙ୍କର କ'ଣ ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ? ଯୀଶୁ ପଚାରୁଛନ୍ତି, ଇଏ କ'ଣ ତୁମମାନଙ୍କର କାହିଁକି ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ? ଅନେକ ସମୟରେ ଆମେ ଭାବୁ ସମସ୍ୟା ବାହାରେ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଏଇ ଘଟଣାରେ ସମସ୍ୟା ତ ବାହାରେ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ତାଠାରୁ ବଡ଼ ସମସ୍ୟା ଭିତରେ ଥିଲା, ସେଟା ହେଉଛି ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କ ଭିତରେ। କ'ଣ? ଅବିଶ୍ୱାସର ସମସ୍ୟା। ସମୁଦ୍ରର ଝଡ଼ ତୋଫାନ ଠାରୁ ଆହୁରି ଭୟାନକ ହେଉଛି ଜଣେ ବିଶ୍ୱାସୀ ଠାରେ ଥିବା ଅବିଶ୍ୱାସ, ଆଉ ସେଇଟା ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଦେଖିଲେ ଏବଂ ତାକୁ ସେ ଧମକଉଛନ୍ତି। ସମୁଦ୍ରକୁ କହିଲେ ଚୁପ୍ କର ତୁନି, ସେ ସ୍ଥିର ହେଇଗଲା, କିନ୍ତୁ ଏବେ ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କୁ ବୁଲି ପଡ଼ି କହୁଛନ୍ତି, ଏ କ'ଣ, ଆଉ କେତେ ଦିନ ଗଲେ ଶିଖିବ, ଆଉ କ'ଣ ସବୁ କାମ ମୋର ଦେଖିଲେ ତୁମେ ଜାଣିବ, ତୁମମାନଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ ମୋ ଉପରେ। ଯୀଶୁ କ୍ଲାନ୍ତ ହେଇକି ଶୋଇପଡ଼ିଥିଲେ, ମଧ୍ୟ ସେ ବିଶ୍ୱାସ ହେତୁ ଶୋଇଥିଲେ। ଗୀତ ପୁସ୍ତକର ଲେଖକ ଲେଖନ୍ତି, ହେ ପରମେଶ୍ୱର ମୁଁ ଶାନ୍ତିରେ ନିଦ୍ରା ଯିବି, କାରଣ ତୁମେ ପରମେଶ୍ୱର ମୋତେ ଶାନ୍ତିରେ ନିଦ୍ରା ଦେଉଅଛ ଏବଂ ସୁରକ୍ଷା କରୁଅଛ। ଟ୍ରଷ୍ଟଫୁଲନେସ୍, ତୁମମାନଙ୍କର କ'ଣ ଭରସା ନାହିଁ? ମୁଁ କହିଲି ତୁମମାନଙ୍କୁ ଆମମାନେ ଯିବା ଆର ପାରିକି, ତାମାନେ ଆମମାନେ ଯିବା ଆର ପାରିକି, ଆଉ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ବିଷୟ ଆମମାନଙ୍କୁ ରୋକିବ ନାହିଁ। ଏ କ'ଣ ତୁମମାନଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ? ହେଲେ ଯୀଶୁ ସେମାନଙ୍କୁ ପଚାରୁଛନ୍ତି, ୟୁ ସେଡ୍ ଟୁ ମି ଡୋଣ୍ଟ ୟୁ କେୟାର, ଆଇ ସେଡ୍ ଟୁ ୟୁ ଡୋଣ୍ଟ ୟୁ ଟ୍ରଷ୍ଟ। ତୁମେ ମୋତେ କହୁ
कहुच आपणकर कोन चिंता नाही किंतु मु तुमानको कहुची तुमानकर कोन भरोसा नाही तुमानकर कोन मो परे निर्भर नाही तुमानकर कोन मो परे विश्वास नाही अथच कहुच आमे जीसुंकर विश्वासी बेळे बेळे विश्वास नथिबा विश्वासी बथे आउ से विश्वासी पाए कोन लेखा जीव खाली गोटे अक्षर ऐड करा जीव सामना रे नुहे कि विश्वासी ता सामना रे गोटे अक्षर ऐड कर देले अटा लगे जहा हुए बेळे बेळे आ माने से प्रकार विश्वासी साजी छु जिसो पचार छंते तमे मते कहिलो आपणकर कोन चिंता नाही किंतु मोर प्रश्न तमानकर कोन भरोसा नाही तुम्हें मत कहलो आंडोंट यू वरीड आई सेड टू यू व्हाई आर यू वरीड तुम्हें मत पचारलो तुम्हें कौन चिंतित व्यतिव्यस्त होना हो ए घटना तुमको विव्रत करू ना ही किंतु मो पचारुची तुम माने काहे के एते विचलित तुम माने काहे के एड़े व्यतिव्यस्त चिंता करी आयुर दंडे बढ़ाई पारिबो कि मस्तकर चुट्टी कित धड़ा कि कला करि पारिबो नाही चिंता करी कौन करिबो जीशुंक ठारु ए प्रकार अनुजोग आमन को जीवन रे कौन आवश्यक नाही मु त भाबुची थर कु थर आवश्यक विभिन्न परिस्थिति रे आवश्यक आउ जीशु अनुजोग करंती ताहंकर अनुजोग आमन को निराशताश करिवा निमन्ते नुहे किंतु आमन को क्षीण दुर्बल विश्वास को आउ टिके प्रज्वलित करिबा उद्देश्य रे से शिष्य मानको अनुजोग कले एवं ए अनुजोग रे गोटे विशेष नियम को से प्रकाश कले नियमटी होची कोन जे आपणकर अंतर मध्य रे डर एवं विश्वास दुईटी विषय एककाली न रही पारिबो नाही फियर एंड फेथ कैन नॉट कोएग्जिस्ट इन आवर हार्ट्स आमनकर अंतर मध्य रे कौनसी गोटे विषय थर को रही पारिबो दुईटी विषय एकत्र रही पारिबो नाही जेमति कि दिन आउ राति गोटे ठारे रही पारिबे नाही आलुओ एवं अंधार एकाठी रही पारिबे नाही सेमिति डर भय एवं विश्वास एकाठी रही पारिबो नाही जदि डर अछि ताहाले विश्वास नाही जदि विश्वास अछि ताहाले डर नाही जदि चिंता व्यतिव्यस्तता अछि ताहाले भरोसा नाही जदि भरोसा अछि तारे चिंता व्यतिव्यस्तता नाही तापर कोन लेखा जाउछि सेथिरे सेमाने अत्यंत भीत होई परस्पर को कहिबा को लागिले एतबे किए जे पवन ओ समुद्र उभय एहांक आज्ञा मानंती जिसु गोटे पाखरे बाकीतक शिष्य एक आरेक को धरिके जाबुडी धरिके आरो पाखरे सेमाने भाबुथिबे डंगाटा आउटिके लंबा हिथांता कि आमे आउटिके खुंची जानतो एबे डरटा काहाको झड़ तफान को नुहे ता सजड़ा गला ता स्थिर हो जाए एबे डर होची जीशु प्रति से माने तफान को जत्ते भय करोथिले एबे जीशु को भय करछंती आ पचारछंती ये तेबे किए एक की प्रकार मनुष्य कारण मनुष्य पर ही देखा जाउछंती आउ से मनुष्य ही थेले एक की प्रकार मनुष्य जे कि पवन को कथा कहि पारंती समुद्र को कथा कहि पारंती आ से गुड़ी को ताहांकर कथा मानुछंती एक की प्रकार मनुष्य हे मनुष्य सेई घटनारु एक कथा देखिबा दरकार सिखिबा दरकार जे से की प्रकार मनुष्य अटंती से के अटंती आ से कोन करि पारंती भाई बणी माने सेई प्रभु जीशु 2000 वर्ष हे गला बदले नाहंती इज द सेम अनचेंजिंग गॉड से सही समान अपरिवर्तनीय परमेश्वर आज भी सही समान प्रभु अटंती आउ से कहंती आस आर पारी के जीवा आमने तांको संगरे जाई पारिबा झड़ आसीबो कि हो आसीबो झड़र भी ग्यारंटी अछि किंतु पहुंचिवार मध्य ग्यारंटी अछि दुटि जाक विषय अछि किंतु जो झड़ आसे से झड़ को नियंत्रण करिया पाए से समर्थ अटंती आ आमानकर हृदय पचारिबो तेबे ई के मु एई जीशु को मो हिसाब रे जानिथिले किंतु एबे सेई जीशु को मु तांको हिसाब रे देखुची तांको हिसाब रे जानुची से जे परि अछंती सेहि परि ताहांकु संगरे नबा ताहाले ताहांकर करामति सब को मध्य आमने देखि पारिबा आमानकर दैनंदिन जीवन यात्रा रे विश्वासर जीवन यात्रा रे
পরিবার এবং মণ্ডলীর জীবনযাত্রায়। কিন্তু বিষয়টি হচ্ছে ই শুড বি উইথ আস, সে আমমানক সহিত রহিবা দরকার। তেবে পরিস্থিতি যাহা বি হো তাহা সামনা করি হব, তার মোকাবিলা করি হব, তাহা অতিক্রমে আর পারিকি যাই হব। প্রভু আমমানক আশীর্বাদ করন্তু। ধন্যবাদ।